सो माइक की पोजीशन थोड़ी चेंज करिए। पहली वाली जगह तो बहुत नॉइस आ रही थी, वेरी नॉइस। अब शायद थोड़ी ठीक आए। और यहाँ लोग मुझे रेनकोट में दिख रहे हैं जिससे मेरी गाउन फट रही है भाई। क्या ऐसे ना हो, बारिश ना हो। देहरादून का मौसम एकदम रंग बदल देता है एक बारी में, क्या कर सकते हैं। अभी देखते हैं कहाँ तक पहुँच पाते हैं। थार भैया जी जगह दे दो, भैया जी जगह दे दो। आंटी जी किधर आ लिए? तो इस चौक पे बहुत चलान होता है भाई, मत आया करो इस चौक से। पता है वहीं कोने में खड़े रहते हैं उधर के साइड के। भोसड़ी का देख तो ले। और देखो अब मेरे पास एक कैमरा है, मेरे पे एक बाइक है, तो अब मैं लोगों को जज करूँगा कि वो रोड पे कैसे चलाते हैं। तो यही एक काम होता है एक ब्लॉगर का, एक मोटो ब्लॉगर का, लोग पे आने जाने वाले लोगों को जज करना, उनकी स्किल्स देखना, और बाद में फिर टाइटल डाल देंगे डेली ऑब्जर्वेशन। हाँ चलिए यही करेंगे, आ जाओ। और भाई जी यहाँ ठंडी ठंडी हवा चल रही है, ठंडी ठंडी हवा, और हल्की हल्की बारिश की छोटी छोटी बूंदे जो लग रही है शरीर पे, हाथ पे लग रही है अक्सर। मज़ा आ रहा है। और बस ये कौन सी बाइक है? एफजी। और भाई देहरादून वाले बंदे जितने देख रहे हो, खींचे कितने पता ही होगी, यहाँ पे हम स्लो कर देते हैं हमेशा, क्योंकि आगे एक स्पीड गैम है। स्पीड गैम से हम बच के जाते हैं हमेशा, वो रहा सामने ऊपर, हम इस गाड़ी के पीछे पीछे निकल जाएंगे। हालांकि स्पीड है नहीं, पर फिर भी जस्ट फॉर अ सेफ्टी, क्या मतलब घर चलाना जाए। भैया जी जगह दे दो, भैया जी ने जगह दे दी। यार एक तो गिली रोड पे ना फटती अलग है। ये मैं KTM भाई, लगा लो यार, तुम लगा लो, साला हमारी भागती नहीं कभी ऐसी। ठंडा ठंडा फील हो रहा है बहुत ज़्यादा ही। यार बारिश आ गई शायद, या फिर ये पेड़ों से गिर रही है, पेड़ों से गिर रही है लगता है। पेड़ जगह दे दो, जगह दे दो भैया जी। अगर बारिश की बूंदी जब हाई स्पीड में लगती है ना, दर्द होता है। पर अभी हो रहा है, छाती को लग रही है मेरे। यहाँ पे एक और स्पीड गैम है, मुझे तो उसकी लोकेशन नहीं पता। ये है शायद।